तो दोस्तों ये देख सकते हैं सेकंड पेज है। पहले बेस बनाया गया था, उस पर अब प्लेट रखा गया, उस पर अब कॉलम रखा गया, इसमें मसाला भरा जाएगा, फिर कॉलम में पटरा लगा करके मसाला भरा जाएगा। तो ये देख सकते हैं सेकंड फेज इसका तैयार कर दिया गया है। इसके बाद थर्ड होगा कि थर्ड